मजा आ गया। मुझे तुम दोनों से बात करनी है। साला बार का मालिक एक नंबर का सैंपल पीस था। साले ने सबके सामने कपड़े हे उतार दिए। मानव बिल्लियों, तुमसे बात कर रही हूँ। म्याऊं। मैं हाथ पढ़ती हूँ, तुम्हारा भविष्य बता सकती हूँ। इतना महंगा? ये बस पैसों की बर्बादी है। 100 येन में करोगी तो आगे बात करते हैं। मुझे तुम्हारे जैसे शक्की ग्राहकों को उनकी असली औकात बताना अच्छा लगता है। भविष्य बताती हो ना। तुम्हें मेरी बातें सच लगे तो मुझे 2000 येन दे देना। म्याऊ को मंजूर है। लाओ जरा देखूं तो। कितनी बदबू आ रही है, हाथ नहीं धोती क्या? 5 सालों में तुम लंग कैंसर से मर जाओ।